Hello students, good morning. Today we are going to study the Happy Prince. ये चैप्टर मोमेंट्स का चैप्टर नंबर 5 है हैप्पी प्रिंस. इसके बारे में आज हम पढ़ने जा रहे हैं. द हैप्पी प्रिंस वॉज अ ब्यूटिफुल स्टैचू. वो जो हैप्पी प्रिंस था वो एक ब्यूटिफुल स्टैचू थी, मतलब कि बहुत एक प्यारी सी स्टैचू बनी हुई थी. ही वॉज कवर्ड विथ गोल्ड. ही हैड सफायर्स फॉर आइज एंड अ रूबी इन हिज स्वार्ड. देखो बेटा, वो जो स्टैचू थी वो गोल्ड से कवर्ड थी और उसकी आंखों में सफायर्स लगे हुए थे और रूबी उसके स्वार्ड पे यानी तलवार पर लगा हुआ था. Why did he want to part with all the gold that he had and his precious stones? देखिए, अब हम इस चैप्टर में ये पढ़ेंगे कि वो जो उसके अंदर गोल्ड था और उसके ऊपर जो प्रेशियस स्टोन्स लगे हुए थे उन सारी चीज़ों से वो अलग क्यों हो गया. चलिए चैप्टर स्टार्ट करते हैं. हाई अबव द सिटी ऑन अ टॉल कॉलम स्टूड द स्टैचू ऑफ हैप्पी प्रिंस. देखो, नगर में एक बहुत ऊंचे से स्तंभ पर, जैसा कि यहाँ आप लोग देख रहे हो ना, ये एक बॉक्स बना हुआ है ना, इसके ऊपर एक स्टैचू लगी हुई थी और वो स्टैचू किसकी थी? हैप्पी प्रिंस की थी. ही वॉज ग्लाइडेड ऑल ओवर विथ थिन लीव्स ऑफ फाइन गोल्ड. वो जो स्टैचू थी वो क्या थी? वो सोने की, बहुत महीन सोने से बारीक बारीक पत्तियों से बन के ढकी हुई थी. ठीक है. उसकी जो आंखें थी उनमें 2 चमकदार नीलम लगे हुए थे और एक रेड कलर का एक माणिक स्टोन यानी रूबी जो था, रूबी को कहा जाता है माणिक स्टोन, तो वो जो था रूबी जो था वो उसकी स्वार्ड पे लगा हुआ था यानी तलवार पर लगा हुआ था. ये दिख रहा है आप लोगों को? देखो यहाँ पर ये जो लगा हुआ है स्टोन, ये रेड कलर का, ये रूबी स्टोन है, ये इसकी तलवार पर था. और जो आंखें थी, आंखों में क्या लगा हुआ था? 2 सफायर्स लगे हुए थे, ब्राइट सफायर्स. वन नाइट देयर फ्लू ओवर द सिटी अ लिटिल स्वेलो. देखो बेटा, एक रात क्या होता है, उस शहर के ऊपर से एक छोटा सा स्वेलो यानी कि एक अबाबील उड़ता हुआ जाता है. ये एक छोटी सी चिड़िया होती है. ठीक है. His friends had gone away to Egypt 6 weeks before, but he had stayed behind. Then he decided to go Egypt too. देखो, 6 सप्ताह पहले उसके जितने भी दोस्त थे वो मिस्र चले गए थे यानी इजिप्ट चले गए थे, लेकिन वो पीछे रह गया था और फिर उसने भी डिसाइड किया कि वो भी इजिप्ट चला जाएगा. ऑल डे लॉन्ग ही फ्लू एंड एट नाइट टाइम ही अराइव्ड एट द सिटी. देखो, पूरे दिन भर वह उड़ता रहा, लेकिन रात के समय में वो नगर में आ पहुंचा. वेयर शैल आई पुट अप, ही सेड. मैं कहाँ ठहरूंगा? उसने कहा. आई होप द टाउन हैज़ मेड प्रिपरेशन. मुझे आशा है कि नगर ने मुझे ठहराने की तैयारियां कर ली हैं. देन ही सॉ द स्टैचू ऑन द टॉल कॉलम. उसने जो बुद्ध था, मतलब जो स्टैचू थी, उसको देखा टॉल कॉलम पर खड़े हुए. आई विल पुट अप देयर. मैं यहाँ ठहरूंगा. उसने ना तेज सी आवाज़ में कहा, ऊंचे सुर में कहा. इट इज़ अ फाइन पोजिशन विद प्लेंटी ऑफ फ्रेश एयर, सो ही alighted जस्ट बिटवीन द फीट ऑफ द हैप्पी प्रिंस. उसने कहा, यहाँ एक अच्छा स्थान है जहाँ पर बहुत अच्छे सी मात्रा में ताज़ी हवा आ रही है. और इतना कहकर वो खुश होकर जो राजकुमार था, जो स्टैचू थी हैप्पी प्रिंस की, उसके पैरों के बीच में आके बैठ गया. आई हैव अ गोल्डन बेडरूम, ही सेड सॉफ्टली टू हिमसेल्फ एज लुक्ड अराउंड. देखो, जब उसने आसपास देखा तो उसने कहा, मुझे एक सुनहरा सोने का कमरा मिल गया है. एंड ही प्रिपेयर्ड टू गो टू स्लीप just as he was putting his head under his wing, a large drop of water fell on him. देखो, इतना कह के वो सोने के लिए तैयार हो गया, लेकिन जैसे ही उसने अपना सिर अपने पंख के नीचे रखा, पानी की एक बड़ी सी बूंद उसके ऊपर आके गिर गई. What a curious thing, he cried. कितनी अजीब बात है, वह चिल्लाया.
There is not a single cloud in the sky, the stars are quite clear and bright, and yet it is raining. उसने कहा कि आकाश में एक भी बादल नहीं है, तारे बिल्कुल साफ और चमकदार हैं और फिर भी वर्षा हो रही है. Then another drop fell. तभी एक और बूंद आ गिरी. What is the use of a statue if it cannot keep the rain off? He said. कि एक ऐसी मूर्ति का, एक बुत का क्या लाभ कि अगर वो मुझे बारिश से ही ना बचा सके. I must look for a good chimney pot and he determined to fly away. उसने कहा कि मुझे किसी अच्छी चिमनी की तलाश करनी चाहिए और जो बर्ड था उसने वहाँ से उड़ जाने का निश्चय कर लिया, डिसीजन ले लिया. But before he had opened his wing, a third drop fell and he looked up and saw. What did he see? लेकिन इससे पहले कि वह अपने पंख खोलता एक तीसरी बूंद आ गिरी और उसने ऊपर देखा. उसने क्या देखा? उसने देखा the eyes of the happy prince were filled with tears and tears were running down his golden cheeks. His face was so beautiful in the moonlight that the little swallow was filled with pity. Means उसने देखा कि जो राजकुमार की आंखें थी, जो हैप्पी प्रिंस की आंखें थी, वो आंसुओं से भरी हुई थी और आंसू उसके सुनहरे गालों से नीचे बह रहे थे. उसका चेहरा चांदनी में इतना सुंदर लग रहा था कि नन्हा जो स्वेलो था वो एकदम पिटी से भर आया, मतलब कि उसका जो गला था वो करुणा से भर आया. Who are you? He said. जो बर्ड था उसने पूछा तुम कौन हो? तो उधर से आंसर आया था आई एम द हैप्पी प्रिंस. मैं हैप्पी राजकुमार हूँ. वाई आर यू वीपिंग देन? आस्क्ड द स्वेलो. यू हैव क्वाइट ड्रेंच्ड मी. फिर तुम क्यों रो रहे हो? बर्ड ने पूछा. तुमने तो मुझे बिल्कुल भिगो ही दिया है. When I was alive and had a human heart, answered the statue, I did not know what tears were, for I lived the palace where sorrows are not allowed to enter. देखो उसने क्या बोला, जो हैप्पी प्रिंस की जो स्टैचू थी उसने कहा कि जब मैं जीवित था और एक मानव जैसा दिल रखता था, मैं नहीं जानता था कि आंसू क्या होते हैं, क्योंकि मैं महल में रहा करता था और जहाँ दुख का प्रवेश वर्जित था. मेरे दरबारी मुझे हैप्पी प्रिंस, प्रसन्नचित्त राजकुमार कहा करते थे और मैं वास्तव में ही प्रिंस था. यहाँ लिखा हुआ है ना, माई कोर्टियर्स कॉल्ड मी हैप्पी प्रिंस एंड हैप्पी इंडीड आई वॉज. सो आई लिव्ड, सो आई डाइड. एंड नाउ दैट आई एम डेड दे हैव सेट मी up here so high that I can see the ugliness and the misery of my city, and though my heart is made of lead, yet I cannot choose but weep. इसी तरह से मैं प्रसन्नता में जिया और प्रसन्नता से ही मर गया, और अब जब मैं मर चुका हूँ, यद्यपि मेरा सीना, मेरा जो दिल है, मेरा वो दिल शीशे से बना है, मैं रोए बिना नहीं रह सकता हूँ. What? Is he not solid gold? Said the swallow to himself. He was too polite to make any personal remark. क्या वह ठोस सोने का नहीं है? बर्ड ने सोचा, और वह इतना विनम्र था कि कोई भी व्यक्तिगत टिप्पणी नहीं करना चाहता था. Far away, continued the statue in a low musical voice, far away in a little street there is a poor house. देखो बहुत दूर जो वो स्टैचू थी उसने फिर से अपनी बात को जारी रखा, कहना कि बहुत दूर एक छोटी सी गली में एक छोटा सा मकान है. One of the window is open and through it I can see a woman seated at a table. एक जो विंडो है उस घर की वो खुली हुई है और मैं उस खिड़की से देख सकता हूँ कि मेज के पास एक स्त्री बैठी हुई है. Her face is thin and worn as she has coarse red hands all pricked by the needles, so for she is a seamstress. वो कहता है कि जो लेडी है
जो स्त्री वहाँ बैठी हुई है उसका चेहरा बहुत दुबला है और थका हुआ है और उसके हाथ खुरदुरे और लाल हैं जो कि सुई से छिदे हुए हैं क्योंकि वो एक दर्जिन है। दर्जिन मतलब टेलर है। शी इज़ एम्ब्रॉयडिंग फ्लावर्स ऑन अ सेटिन गाउन फॉर द लवलीएस्ट ऑफ द क्वींस मेड ऑफ ऑनर। वह रानी की जो लवलीएस्ट सेविकाएं हैं, विशिष्ट सेविकाएं हैं, उनमें से एक सुंदर सी सेविका के लिए साटन के गाउन पर फूलों की कढ़ाई कर रही है जिसे उस दरबारी नृत्य के समय पहनते हैं, जिसे वो दरबारी डांस करते टाइम पहनते हैं। इन अ बेड in the corner of the room, her little boy is lying ill. He has a fever and is asking his mother to give him oranges. देखिए, कमरे में कोने में चारपाई पर उसका एक छोटा सा बेटा बीमार पड़ा हुआ है जिसे फीवर है और वो अपनी माँ से कह रहा है कि उसे संतरे दे दें। His mother has nothing to give him but river water, so he is crying. देखो, उसकी माता के पास उसे नदी जल के अलावा देने के लिए कुछ भी नहीं है, इसलिए वो रो रहा है। Swallow, swallow, little swallow, will you not bring her the ruby out of my sword hilt? My feet are fastened to this pedestal and I cannot move. जो बर्ड के लिए बोला जाता है, जो हैप्पी प्रिंस है वो बर्ड से कहता है कि स्वेलो स्वेलो, छोटी स्वेलो, नन्ही स्वेलो, क्या तुम मेरी तलवार में से रूबी निकाल कर उन्हें नहीं दे आओगे? क्योंकि मेरे पैर तो ये जो चौकी है इसलिए जकड़े हुए हैं और मैं हिल नहीं सकता, तो क्या तुम मेरे लिए मेरा इतना काम करोगे? तो उससे क्वेश्चन किया जाता है ये। आगे है, आई एम वेटेड फॉर एन इजिप्ट सेड द स्वेलो। स्वेलो कहता है कि इजिप्ट में मेरी प्रतीक्षा हो रही है, मेरा वेट किया जा रहा है। माई फ्रेंड्स आर फ्लाइंग अप एंड डाउन द नील एंड टेकिंग टू द लार्ज लोटस फ्लावर्स, सून दे विल गो टू स्लीप। मेरे जो फ्रेंड्स हैं वो नील नदी के ऊपर उड़ रहे हैं और बड़े बड़े कमल के फूलों से बातें कर रहे हैं, शीघ्र ही वो सो जाएंगे। The prince asked the swallow to stay with him for one night and be his messenger. The boy is so thirsty and the mother so sad, he said. राजकुमार ने जो बर्ड था उससे कहा कि वो एक रात के लिए उसके साथ ठहर जाए और उसका दूत बन जाए, क्योंकि वो लड़का जो है वो बहुत प्यासा है और उसकी मम्मी, उसकी माता जो है वो बहुत ज़्यादा उदास है। ये हैप्पी प्रिंस ने कहा बर्ड से। आई डोंट थिंक आई लाइक बॉयज, आंसर्ड द स्वेलो, आई वॉन्ट टू गो टू इजिप्ट। मैं नहीं समझता कि मुझे लड़के पसंद है, बर्ड ने आंसर किया, मैं इजिप्ट जाना चाहता हूँ। बट द हैप्पी प्रिंस लुक्ड सो सैड दैट द लिटिल स्वेलो वॉज सॉरी। It is very cold here, he said, but he agreed to stay with him for one night and be his messenger. लेकिन जो हैप्पी प्रिंस था वो बहुत ज़्यादा सैड लग रहा था, तो इसलिए ये जो छोटी सी बर्ड थी स्वेलो, उसको दया आने लग गई हैप्पी प्रिंस पर और उसने कहा कि यहाँ बहुत सर्दी है, लेकिन वो एक रात के लिए उसके साथ रहेगा और उसका दूत बनने के लिए रेडी रहेगा। रेडी हो गया। अब थैंक यू लिटिल स्वेलो, सेड द प्रिंस। प्रिंस ने कहा धन्यवाद नन्ही स्वेलो। द स्वेलो पिक्ड आउट द ग्रेट रूबी फ्रॉम द प्रिंस स्वॉर्ड एंड फ्लू अवे विद इट इन हिज बीक ओवर द रूफ्स ऑफ द टाउन। जो स्वेलो था उसने हैप्पी प्रिंस की जो तलवार थी उससे रूबी निकाला और रूबी निकालकर अपनी चोंच में उठाकर जो टाउन की जो छतें थी उनके ऊपर से उड़ता हुआ वो जाने लगा। He passed by the cathedral tower where the white marble angels were sculptured. He passed by the palace and heard the sound of dancing. A beautiful girl came out of the balcony with her lover. I hope my dress will be ready in time for the state ball, she said. I have ordered flowers to be embroidered on it, but the seamstresses are so lazy.
अब जो बर्ड था वो गिरजा घर के ऊपर से, मीनार के ऊपर से गुजरा, जहाँ पर सफ़ेद संगमरमर के देवदूत खड़े हुए थे। ठीक है, वह महल के पास से गुजरा और उसे वहाँ से नाचने की आवाज़ें आने लगी और उसने देखा कि एक सुंदर सी लड़की छज्जे पर अपने प्रेमी के साथ आई, लवर के साथ आई और बोलती है, आशा करती हूँ कि मेरी पोशाक दरबारी नृत्य के समय तक तैयार हो जाएगी, मतलब कि जो इसकी ड्रेस है वो रेडी हो जाएगी। उसने उत्तर दिया, मैंने उस पर फूलों की कढ़ाई करने का आदेश दिया था, लेकिन दर्जी ने, कितनी आलसी होती है वो, टेलर को, सीमस्ट्रेस को बोल रही है कि मैंने उसको ऑर्डर दिया था कि वो एम्ब्रॉयडरी करे फ्लावर्स की मेरी ड्रेस पर, लेकिन जो सीमस्ट्रेस है वो बहुत लेज़ी होती हैं। He passed over the river and saw the lanterns hanging on the masts of the ship. At last he came to the poor woman's house and looked in. The boy was tossing feverishly on his bed and the mother had fallen asleep. So she was so tired. देखो, वह नदी के ऊपर से गुजरा, वो जो बर्ड था वो नदी के ऊपर से भी गुजरा और उसने देखा कि जल पोतों से जो लालटेन होती है, लालटेन टपक उसको दिखाई दे रही थी लटकती हुई, है ना। आखिर में वो उस छोटे से घर तक आया और उसने अंदर झांका तो बुखार की बेचैनी से जो लड़का था, उसका लड़का सीमस्ट्रेस का, वो करवटें बदल रहा था और उसकी वह सो चुकी थी क्योंकि वह बहुत थक चुकी थी। In he hoped and laid the great ruby on the table beside the woman's thimble. Then he flew gently round the bed, fanning the boy's forehead for his wings. How cool I feel, said the boy. I must be getting better, and he sank into a delicious slumber. देखो, अभी क्या था कि वो जो बर्ड थी वो फुदक कर अंदर आ गई और उसने जो मणि थी उसके पास, जो रेड कलर का रूबी था, उसको अंदर ही रख दिया टेबल पर और फिर लड़के के माथे पर अपने पंखों से हवा करते हुए उसके बिस्तर के चारों तरफ वो धीरे से उड़ा, है ना। और जो बच्चा था उसने क्या कहा कि मैं कितनी ठंडक अनुभव कर रहा हूँ, ज़रूर ही मेरी तबीयत ठीक हो रही है। और वो ये कहते हुए एक प्यारी सी मधुर सी नींद में डूब गया। Then the swallow flew back to the happy prince and told him what he had done. It is curious, he remarked, but I feel quite warm now, although it is so cold. अब जो बर्ड था वो हैप्पी प्रिंस के पास वापस उड़ के गया और उसने बतलाया कि उसने क्या किया। उसने कहा कि ये बहुत विचित्र बात है, यहाँ पर इतनी ठंड है लेकिन फिर भी मैं गर्माहट महसूस कर रहा हूँ। This is because you have done a good action, said the happy prince, and the little swallow began to think and then fell asleep. देखो, ऐसा इसलिए है क्योंकि तुमने एक बहुत अच्छा काम किया है, ये हैप्पी प्रिंस ने कहा। और जो बर्ड था, लिटिल बर्ड था, उसने क्या किया, लिटिल स्वेलो ने सोचना स्टार्ट कर दिया और वो सोचते सोचते सो गया। सोचने से उसे जल्दी से नींद आ गई। When day broke, he flew down to the river and had a bath. Tonight I go to Egypt, said the swallow, and he was in high spirit at the prospect. देखो, जब दिन उदय हुआ, सूर्योदय हुआ, तो वो जो बर्ड था वो उड़कर नीचे की तरफ आ गया और उसने नहाया, स्नान किया और खुद से बोला कि आज रात में इजिप्ट चला जाऊंगा। और इसी के बारे में सोचकर वो बहुत खुश था। He visited all the monuments and sat a long time on the top of the church steeple. उसने सभी स्मारक भवन देखे, वहाँ जो आसपास के जितने भी मॉन्यूमेंट्स थे उसने सभी देखे और लास्ट में जो गिरजाघर था उसके गुंबद के ऊपर बहुत देर तक वो बैठा रहा। When the moon rose, he flew back to the happy prince. Have you any commissions for Egypt? He cried. I am just starting. जब चांद निकला तो वह वापस से उड़कर उस हैप्पी प्रिंस के पास आ गया और उसने कहा, क्या आपको इजिप्ट में कोई काम है? मैं अभी जाने लगा हूँ।
Swallow, swallow, little swallow, said the prince. Will you stay with me one night longer? Swallow, swallow, छोटी swallow, नन्ही swallow. प्रिंस ने कहा, क्या तुम एक रात और मेरे साथ रुकोगी? तो जो बर्ड थी, I am waited for in Egypt, आंसर द स्वेलो. बर्ड ने आंसर किया कि मेरी वहाँ प्रतीक्षा हो रही है, मेरा वहाँ वेट किया जा रहा है इजिप्ट में. स्वेलो, स्वेलो, लिटिल स्वेलो, सेड द प्रिंस, फार अवे अक्रॉस द सिटी आई सी अ यंग मैन इन अ गैरेट. स्वेलो, स्वेलो, नन्ही स्वेलो, राजकुमार ने फिर से कहा कि नगर के पास बहुत दूर मुझे एक घर की अटारी में एक युवक दिखाई दे रहा है. He is leaning over a desk covered with papers, and in a glass by his side there is a bunch of withered violets. वह कागज़ों से भरी हुई एक मेज पर झुका हुआ है. उसके पास एक गिलास में मुरझाए हुए जो वॉयलेट फ्लावर्स हैं, उनका एक गुलदस्ता पड़ा हुआ है. उसके बाल भूरे और घुंघराले हैं. His hair is brown and crisp, and his lips are red as a pomegranate, and he has large and dreamy eyes. उसके बाल भूरे और घुंघराले हैं, उसके होंठ अनार की तरह लाल हैं, और उसकी बड़ी बड़ी आँखों में बहुत सारे सपने हैं. He is trying to finish a play for the director of the theater, but he is too cold to write anymore. There is no fire in the grate, and hunger has made him faint. वो थिएटर के निर्देशक के लिए एक नाटक समाप्त करने का प्रयास कर रहा है, लेकिन सर्दी इतनी ज़्यादा है कि वो लिख भी नहीं पा रहा है, और अंगीठी में उसके पास आग नहीं है, और वो भूख से फेंट हो गया है, बेहोश हो गया है. I will wait with you for a night longer, said the swallow, who really had a good heart. स्वेलो ने कहा कि ठीक है, मैं तुम्हारे साथ एक रात और रुक जाऊंगा, क्योंकि तुम्हारे पास एक अच्छा दिल है. He asked if he should take another ruby to his young playwright. उसने पूछा कि क्या वह नाटककार के पास एक दूसरी मणि ले जाएगा. Alas, I had no ruby now, said the prince. My eyes are all that I have left. They are made of rare sapphires which were bought out of India 1000 years ago. अफसोस, मेरे पास कोई और मणि नहीं है, राजकुमार ने कहा. अब केवल मेरी आंखें ही बची हैं. वे दुर्लभ नीलम से बनी हैं, जो कि भारत से 1000 साल पूर्व लाया गया था, 1000 साल पहले लाया गया था. He ordered the swallow to pluck out one of them and take it to the playwright. उसने स्वेलो को ऑर्डर किया, जो हैप्पी प्रिंस था, हैप्पी प्रिंस ने स्वेलो को ऑर्डर किया कि वो उसकी एक आँख निकाल ले और उसे नाटककार के पास ले जाए. He will sell it to the jeweler and buy firewood and finish his play, he said. वह इसे जौहरी के पास बेचकर जलाने के लिए लकड़ी खरीद लेगा और अपना नाटक समाप्त कर लेगा, उसने कहा. Dear prince, said the swallow, I cannot do that. And he began to weep. प्रिय राजकुमार, मैं ऐसा नहीं कर सकता. इतना कहकर स्वेलो जो थी वो रोने लग गई. Swallow, swallow, little swallow, said the prince, do as I command you. अरे स्वेलो, स्वेलो, छोटे स्वेलो, तुम वैसा ही करो जैसा मैं कहता हूँ. So the swallow plucked out the prince's eyes and flew away to the young man's garret. अब जो बर्ड था उसने राजकुमार की आँख निकाल ली एक, और वो जो यंग मैन था उसकी अटारी पर वो चला गया. इट वॉज ईजी इनफ टू गेट इन एज देयर वॉज अ होल इन द रूफ. थ्रू दिस ही डार्टेड एंड केम इन टू द रूम. अंदर प्रवेश करना बहुत आसान था क्योंकि छत में एक छेद था. इसमें से अंदर घुसकर वह तेज़ी से कमरे में आ गया.
द यंग मैन हैड his head buried in his hands. युवक ने अपने सिर को अपने हाथों में लिया हुआ था, सिर पकड़ के वो बैठा हुआ था जैसे। तो उसने ये जो बर्ड था उसके ना फड़फड़ाने की आवाज़ नहीं सुनी। So he did not hear the flutter of the bird's wing, and when he looked up, he found the beautiful sapphire lying on the withered violet. लेकिन जब उसने ऊपर देखा तो उसने देखा कि ये जो वॉयलेट्स थे, मुरझाए हुए वॉयलेट्स थे, फ्लावर्स थे, उनके ऊपर एक सुंदर सा नीलम रखा हुआ है ना, एक सुंदर सा सफायर रखा हुआ है। I am beginning to be appreciated, he cried. मेरी सराहना होने लगी है, वह चिल्ला उठा। This is from some great admirer. Now I can finish my play, and he looked quite happy. यह किसी प्रशंसक की तरफ से आया है, अब मैं अपना नाटक पूरा कर सकता हूँ, और वह काफ़ी प्रसन्न हो गया। The next day the swallow flew down to the harbour. He sat on the mast of a large vessel and watched the sailors working. I am going to Egypt, cried the swallow, but nobody minded. And when the moon rose, he flew back to the happy prince. अगले दिन फिर से जो स्वेलो था वो बंदरगाह की तरफ उड़ने लगा, पोर्ट की तरफ जाने लगा। वह एक बड़े से जहाज़ के जो स्टार्टिंग पॉइंट होता है ना, वहाँ पर बैठ गया और नाविकों को काम करते देखता रहा। उसने कहा कि मैं आज इजिप्ट जा रहा हूँ, लेकिन किसी ने ध्यान नहीं दिया, और जब चांद निकला तो वह उड़कर फिर से राजकुमार के पास आ गया। I have come to bid you goodbye, he cried. मैं तुम्हें अलविदा कहने आया हूँ, वह चिल्ला के बोला। राजकुमार ने कहा, प्रिंस ने कहा, स्वेलो, छोटे स्वेलो, विल यू नॉट स्टे विद मी वन नाइट लॉन्गर? क्या तुम मेरे साथ एक रात नहीं ठहरोगे? इट इज़ विंटर, आंसर्ड द स्वेलो। ये सर्दी का मौसम है, ये सर्दी की ऋतु है, ये आंसर किया स्वेलो ने। वहाँ शीघ्र ही बर्फ़ पड़ जाएगी, एंड द स्नो विल सून बी हियर, कि वहाँ शीघ्र ही बर्फ़ पड़ जाएगी, वहाँ जल्दी ही बर्फ़ पड़ने लग जाएगी। इन इजिप्ट द सन इज़ वार्म ऑन द ग्रीन palm trees and the crocodiles lie in the mud and look lazily about them. इजिप्ट में हरे हरे खजूर के पेड़ों पर जो धूप है वो पड़ रही है, और कीचड़ में लेटे हुए मगरमच्छ सुस्ताते हुए चारों तरफ देखते रहते हैं। इन द स्क्वायर बिलो, said the happy prince, there stand a little match girl. नीचे चौराहे में हैप्पी प्रिंस ने कहा कि एक छोटी सी माचिस बेचने वाली लड़की खड़ी है। There she has let her matches fall in the gutter and they are all spoiled. वह अपनी माचिसें नाली में गिरा बैठी है और वो सब खराब हो गई हैं। Her father will beat her if she does not bring home some money and she is crying. देखो, अगर वो कुछ पैसे लेकर घर नहीं लौटेगी तो उसका पिता उसे पीटेगा, तभी वह रो रही है। She has no shoes or stockings and her little head is bare. Pluck out my other eye and give it to her, and her father will not beat her. उसके पास ना तो जूते हैं ना जुराबें हैं और उसका नन्हा सा सिर नंगा है। तुम मेरी दूसरी आंख निकाल लो और उसे दे दो ताकि उसका पिता उसे नहीं पीटेगा। I will stay with you one night longer, said the swallow, but I cannot pluck out your eye. You would be quite blind then. मैं एक रात और तुम्हारे पास रुक जाऊंगा, स्वेलो ने कहा, लेकिन मैं तुम्हारी एक आंख और नहीं निकाल सकता, तुम बिल्कुल अंधे हो जाओगे। तो फिर से जो प्रिंस था, राजकुमार ने फिर से कहा, स्वेलो, ननी स्वेलो, डू एज आई कमांड यू, वैसा ही करो जैसा मैं आदेश देता हूँ। So he plucked out the prince's other eye and darted down with it. He swooped past the match girl and slipped the jewel into the palm of her hand. इसलिए राजकुमार ने अपनी दूसरी आंख निकाल ली, इसलिए जो बर्ड था उसने राजकुमार की दूसरी आंख निकाल ली और उससे लेकर तेज गति से नीचे आ गया
और झपट कर माचिस वाली जो लड़की थी उसके पास से निकला और उसकी हथेली पर सरका दिया एकदम से। जो नीलम था, जो सफ़ायर था, उसको उसकी हथेली पर सरका दिया उसने। What a lovely bit of glass, cried the little girl, and she ran home laughingly. कांच का कितना सुंदर टुकड़ा है, नन्ही सी लड़की चिल्ला उठी और हंसते हुए घर भागी। Then the swallow come back to the prince. You are blind now, he said, so I will stay with you always. अब जो बर्ड था वो वापस से राजकुमार के पास आया और उसने बोला कि तुम अब कम्प्लीटली अंधे हो गए हो, इसलिए मैं हमेशा तुम्हारे साथ रहूँगा। नो लिटिल स्वेलो, सेड द पुअर प्रिंस, यू मस्ट गो अवे टू इजिप्ट। नहीं नन्ही स्वेलो, तुम मेरे पास मत रुको, तुम्हें अवश्य ही अपने फ्रेंड्स से मिलने इजिप्ट जाना चाहिए। नो आई विल स्टे विद यू ऑलवेज, सेड द स्वेलो, एंड ही स्लेप्ट एट द प्रिंसेस फीट। नहीं, मैं हमेशा तुम्हारे साथ रहूँगा, स्वेलो ने कहा और वह राजकुमार के पैरों में सो गया। The next day he sat on the prince's shoulder and told him the stories what he had seen in strange lands. अगले दिन से वह राजकुमार के कंधों पर बैठ गया और जो भी उसने विचित्र जगहों पर देखा उसके बारे में स्टोरी सुनाई राजकुमार को। Dear swallow, dear little swallow, said the prince, you tell me the marvelous things, but more marvelous than anything is suffering from men and women. There is no mystery so great as misery. Fly over my city, little swallow, and tell me what you see there. Little swallow, राजकुमार ने कहा कि तुम मुझे अद्भुत बातें सुना रहे हो, परंतु किसी भी चीज़ से अधिक अद्भुत नर नारियों की पीड़ा है। उनका जो दुख दर्द है वो अद्भुत है। नन्हे स्वेलो, तुम मेरे ऊपर से उड़कर जाओ और तुम मुझे देखकर बताओ कि वहाँ तुमने क्या देखा, तुम्हें क्या दिखाई दिया। So the swallow flew over the great city and saw a rich making merry in their beautiful houses, while the beggars are sitting at the gates. He flew into dark lanes and saw the white faces of the starving children looking out listlessly at the black streets. देखो, इसलिए वो जो छोटा बर्ड था वो उस नगर के ऊपर से उड़कर गया और उसने देखा कि अमीर लोगों को अपने सुंदर घरों में खुशियां मनाते हुए उसने देखा, जबकि भिखारी जो थे वो दरवाजे पर बैठे हुए थे। वह अंधेरी गलियों से उड़कर गया और उसने देखा कि बच्चे भूख से मर रहे हैं और उन बच्चों के सफ़ेद चेहरे हो चुके हैं और उदासी जो है उन अंधेरी गलियों में दिखाई दे रही थी। पुल की गोलादार छत के नीचे दो छोटे लड़के स्वयं को गर्म रखने का प्रयास करते हुए एक दूसरे की बाहों में पड़े हुए थे। Under the archway of a bridge, two little boys were lying in each other's arms to try and keep themselves warm. How hungry we are! हम कितने भूखे हैं। तो उन्होंने कहा, वो जो दो बच्चे थे उन्होंने कहा, You must not lie here, shouted the watchman, and they wandered out into the rain. तुम्हें वहाँ नहीं लेटना चाहिए, चौकीदार चिल्लाया और वो जो दोनों बच्चे थे वो भाग गए वहाँ से और बारिश में फटकने लगे। Then he flew back and told the prince what he had seen. फिर वह उड़कर राजकुमार के पास गया और उसने उसे सब बतलाया जो भी उसने देखा था। I am covered with fine gold, said the prince. You must take it off leaf by leaf and give it to the poor. मैं सोने की बारीक पत्तियों से ढका हुआ हूँ, राजकुमार ने कहा, तुम उन्हें एक एक करके उतार लो और गरीबों में बांट दो। You must take it off leaf by leaf and give it to poor. The living always think that gold can make them happy. Leaf after leaf, the fine gold the swallow picked off until the happy prince looked quite dull and grey. Leaf after leaf of the fine gold he brought to the poor, and the children's faces grew rosier and they laughed and played in the street. We have bread now, they cried. Then the snow came, and after the snow came the frost.
फिर बर्फ़ पड़ने लगी और बर्फ़ के बाद कोहरा पड़ा। द स्ट्रीट लुक्ड एज इफ़ दे वर मेड ऑफ सिल्वर्स। गलियाँ जो थी वो ऐसे लग रही थी मानो चांदी से बनी हो। एवरीबडी went about in fur, and the little boys wore scarlet caps and skated on the ice. सभी लोग खाल के बने हुए वस्त्र पहनकर घूम रहे थे और जो छोटे लड़के थे वो लाल टोपी पहनकर बर्फ पर स्केटिंग कर रहे थे। The poor little swallow grew colder and colder, but he would not leave the prince. He loved him too well. He picked up crumbs outside the baker's door when the baker was not looking and tried to keep himself warm by flapping his wings. देखो, जो नन्हा बेचारा जो swallow था वो और ज़्यादा ठंडे पे ठंडा होता गया, है ना। और इतनी ठंड होने के बाद भी ना उसने राजकुमार को नहीं छोड़ा, क्योंकि वह उसे बहुत चाहता था। और बेकर के दरवाजे पर से वो अपने लिए छोटे छोटे रोटी के टुकड़े उठा लाता था जब बेकर उसे नहीं देख रहा होता था, और खुद को गर्म रखने के लिए वो अपने पंखों को बार बार फड़फड़ाता रहता था, जिससे कि उसके बॉडी के अंदर गर्मी बनी रहे। But at last he knew that he was going to die. He had just enough strength to fly up to the prince's shoulder once more. "Goodbye, dear prince," he murmured. "Will you let me kiss your hand?" लेकिन लास्ट में ना वो जान गया था कि अब वह मरने वाला है, जो बर्ड है वो मरने वाला है। उसमें इतनी ही ताकत थी और वह धीरे धीरे उड़कर राजकुमार के कंधे तक पहुंचा और उसने राजकुमार से कहा, "अलविदा प्रिय राजकुमार, क्या तुम मुझे एक बार अपना हाथ चूमने दोगे?" "I am glad that you are going to Egypt at last, little swallow," said the prince. "You have stayed too long here, but you must kiss me on the lip, for I love you." मुझे खुशी है कि तुम आखिर में इजिप्ट जा रहे हो, राजकुमार ने कहा। राजकुमार को लगा कि वो इजिप्ट जा रहा है इसलिए मुझे बाय बोल रहा है। उसे नहीं पता था कि वो ठंड से मरने वाला है, इसलिए बाय बोल रहा है। मुझे खुशी है कि तुम लास्ट में अब इजिप्ट जा ही रहे हो। तुम यहाँ बहुत देर तक रुके हो, परंतु तुम्हें मेरे होठों को चूमना होगा क्योंकि मैं तुमसे बहुत प्यार करता हूँ। "It is not to Egypt that I am going," said the swallow. "I am going to the house of death. Death is the brother of sleep, is he not?" मैं इजिप्ट नहीं जा रहा हूँ, बर्ड ने बोला। मैं मृत्यु के घर जा रहा हूँ। मृत्यु नींद का भाई है, क्या ऐसा नहीं है? And he kissed the happy prince on his lips and fell down dead at his feet. अब उसने राजकुमार के होठों को चूमा और मरकर उसके पैरों में जा गिरा। At the moment, a curious crack sounded inside the statue as if someone had broken. The fact is that the leaden heart had snapped right in two. It certainly was a dreadfully hard frost. अब क्या हुआ, उसी क्षण बुत के अंदर से एक चीज़ टूटने की आवाज़ आई, किसी विचित्र चीज़ के टूटने की आवाज़ आई। वास्तव में जो दिल शीशे का बना हुआ था उसके ठीक 2 टुकड़े हो गए थे, और ये निश्चित रूप से लोगों को लगा कि हाँ, ये निश्चित रूप से कोहरे की वजह से हुआ है। Early the next morning, the mayor was walking in the square below in company with the town councillors. As they passed by the column, he looked up at the statue. "Dear me, how shabby the happy prince look," he said. "How shabby indeed," cried the town councillors, who always agreed to the mayor, and they went up to look at it. अगले दिन मेयर पार्षदों के साथ निचले चौराहे से गुजर रहा था। जैसे ही वे स्तंभ के पास से गुजरे, यानी जैसे ही वो कॉलम के पास से गुजरे, उन्होंने जो आइडल थी, जो मूर्ति थी, उसकी तरफ देखकर कहा कि हे ईश्वर, ये जो हैप्पी प्रिंस है ये कितना बुरा दिखाई दे रहा है, सचमुच कितना भद्दा लग रहा है। जो नगर पार्षद थे उन्होंने बोला, जो हमेशा से मेयर की बातों से सहमत रहते थे, और वे उसे देखने के लिए ऊपर चढ़ गए। "The ruby has fallen out of his sword, his eyes are gone, and he is golden no longer,"
said the mayor. In fact, he is little better than a beggar. Little better than a beggar, said the town councillors. इसकी तलवार से एक माणिक गिर चुका है, इसकी आंखें नहीं रही हैं और वह सोने का भी नहीं रहा है। मेयर ने कहा, वास्तव में ये एक भिखारी से बेहतर नहीं लग रहा है। सचमुच एक भिखारी से कोई बेहतर नहीं लग रहा है, नगर पार्षदों ने कहा। और इधर देखो, इसके पैरों में सचमुच एक मरा हुआ पक्षी पड़ा है। नगरपति ने कहना जारी रखा। Continued the mayor, we must really issue the proclamation that birds are not to be allowed to die here. देखो इस तरह से ये दिखाई दे रहा है ना पिक्चर में कि कैसे बर्ड यहाँ बीच में पड़ा हुआ है और ये मेयर्स आके यहाँ पे देख रहे हैं इसको। तो उन्होंने बोला कि हमें ना एक घोषणा पत्र जारी कर देना चाहिए कि पक्षियों को यहाँ मरने की इजाज़त नहीं है। नगर के क्लर्क ने इस सुझाव पर नोट कर लिया। So they pulled down the statue of the Happy Prince as he is no longer beautiful, he is no longer useful, said the art professor at the university. इसलिए उन्होंने हैप्पी प्रिंस के बुत को नीचे गिरा दिया क्योंकि अब वह सुंदर नहीं रहा था और इसका कोई लाभ नहीं है। यह बात कला का जो प्राध्यापक था, यानी कि आर्ट का जो प्रोफेसर था, उन्होंने यूनिवर्सिटी में कही। Then they melted the statue in a furnace. What a strange thing, said the overseer of the workmen at the foundry. फिर उन्होंने बुत को भट्टी में पिघलाया। कितनी विचित्र बात है, ढलाई घर में काम करने वाले निरीक्षकों ने कहा, जो निरीक्षक वहाँ काम करते थे, उन्होंने कहा, दिस ब्रोकन हार्ट लेड हार्ट विल नॉट मेल्ट इन अ फर्नेस, वी मस्ट थ्रो इट अवे। सो दे थ्रू इट ऑन अ डस्ट हीप वेयर द डेड स्वेलो वॉज ऑल्सो लाइंग। कि यह जो टूटा हुआ शीशे का दिल है ये भट्टी में तो नहीं पिघलेगा, तो हमें इसे फेंक देना चाहिए। इसलिए उन्होंने एक धूल के ढेर पर उस दिल को फेंक दिया, जहाँ पर जो डेड बॉडी थी वो बर्ड की, वो भी पड़ी हुई थी। Bring me the two most precious things in the city, said the god to one of his angels, and the angel brought him the leaden heart and the dead bird. नगर की दो सबसे कीमती वस्तुएं लाकर मुझे दो, ईश्वर ने अपने देवदूतों से कहा, और देवदूत ने उस शीशे के दिल को और मरा हुआ पक्षी लाकर उनको दे दिया। You have rightly chosen, said the god, for in my garden of paradise this little bird shall sing forevermore, and in my city of gold the happy prince shall praise me. तुमने ठीक चुनाव किया, ईश्वर ने कहा, क्योंकि मेरे स्वर्ग के बगीचे में ये नन्हा पक्षी आज के बाद सदा गाया करेगा, और ये जो हैप्पी प्रिंस था ये मेरे सुनहरे नगरों में मेरा गुणगान किया करेगा। Here the story ends. Hope you like the story. Thank you for watching.